or die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. पेट पूरा फुल अच्छी देखो पूरा फुल अच्छी तो मु पचर गोटे टाँकी थी तो से पेटा फुल कली आस ये तो बहुत शीत पड़ी देखो पवन भी रोचे राइटा आज मत लगुच पूरा शीत पाग सहित हवाक जाऊँ कहीं आज पाग टे खराब अच्छे। A few moments later. गाइस देखि पारथे मु आसी पहुंच जाइछि कुपारी मार्केट एटा देखि पारथे कुपारी मार्केट आ वर्तमान जीवा सही बोर्ड साइड दे कि उत्कल को आनिया पई तो उत्कल बाहर के आसीबो कोन खाउथिला चलो जीवा उत्कल को नै के आसीबा जाउथले उत्कल को आनिया पई उत्कल मना गला कि कहला मु जाउछि कुपारी तो सेट था तो मुझे देखो गोटे दहीबरा दुकान अच्छी से अपेक्षा कर टाइम आसी 10टा है भोक बहुत जोश करता से दहीबरा पूरा गरम गरम दहीबरा पूरा बाड़े देली ये खाली उत्कल को अपेक्षा कर उत्कल आसले पुणी आम राइड कंटिन्यू हम चलो केस समय लगू ताको तो सांगे सांगे पहुँच कहीं घरटा यूँ आ 7-8 किलोमीटर सॉरी 8 किलोमीटर बर्तना यूँ 8 किलोमीटर कुपारू 8 किलोमीटर रोचे बर्तना चलो से आसू आम अपेक्षा कर तो बर्तमान आसी सारी आम उत्कल बाबू गोटे बैक पांगुड़ा देखा मैं तो हाथ पांगुड़ा देखा आप देखिए उत्कल आसी सारी आम राइड पुणी आउ थे स्टार्ट हो तो देखो आम आसी पहुँच जाइए खैरा मार्केट तो खैरा मार्केट देखो लेफ्ट साइड गोटे रोड जोटा देखिए 16 बनी की यही बार आम जाइलु तो ये बाटे गले तो पूरा गाँव और जंगल भीतर दी आम देखी आप 16 बनी की यही रोड दे आम जाइलु बहुत ऑफरोडिंग भी एपटे अच्छी A few moments later. एबे वर्तमान पहुंच सारी दरखली रे आ दरखली देखो लेफ्ट साइड के हम जा आउ तो बहुत बाट अच्छी मत कहीं लगुनि पहुँच जाए बोली देखिए कौन हो मैप तो भरोसा आम जाऊँ हाथी मान चलापथ यहाँ देखिपे आम बर्तमान अच्छु जंगल भितर ये देखो पहाड़टा एपट साइड भी पहाड़ देखुन तो आम मजा मजे केते रिस्क जाऊँ भाभी पारे देखो सावधान वन विभाग धन्यवाद भाई रो भाई पहाड़ मध्य गीत लगे देखो पूरा कौड़ा जाइए ऊपर आइला तो एबे देखु आम आसिक पहुँचु कप्तिपदा यहाँ कप्तिपदा देखिपे और एवं पुणी जीव आम लेफ्ट राइट साइड के राइट साइड रू पुणी लेफ्ट साइड देख आपको जूम इन कर देखा देखिपे कप्तिपदा रोड और रहा 30 किलोमीटर तो इंस्ट्रक्शन अच्छी देवकुंड
बनखंड अधिकारी बारिपदा वे टू 9 किलोमीटर तो ये रोचे 9 किलोमीटर जोटा नुआ गाँ देखिपे हाँ चल ना गाड़ी पस 5 किलोमीटर रेस्ट्रिक्शन अच्छी बैग भी चेकिंग होची तो आम तो फाइनल पहुँच जाइए चेकिंग गेट पाखे और चेकिंग गेट पाखे पहुँच जाइचु आ चेकिंग गेट रू रोची 5 किलोमीटर A few moments later. तो फाइनली भाई आसिक पहुँची जाइए डेस्टिनेशन में एवं गोटे ब्रिज अच्छी ब्रिज केते सुंदर पानी जाऊ देखो पूरा लुलुंग भाई ब्रिज देवकुंड बहुत बढ़िया प्लेस वाव वाव वाला पड़ी रखना सही बोल just looking like a wow. कुंडटा ऊपर पानी कौड़ी देखूँ तो विंटर सीजन ये पानी आने माने रेनी सीजन में कौड़ा पानी आस भावतु ऊपर देखूँ माँ को मंदिर अच्छी सेटा माँ को मंदिर ऊपर चलो एका टाइम भाई दरकार पड़े भगवान पाइते ना शॉर्टकट भी मार्क जाते बस बस खाली घूरी कौन हो ना देखो आगे पहुंची रहा शॉर्टकट मार घर बड़ नहीं यहाँ पहाड़ ऊपर फास्ट ऊपर चढ़िलु पुणी डाउन पहाड़ ऊपर मंदिरटा
ଆଉ ସେଇଟା ଗୋଟେ ଭ୍ୟାଲିଟେ जो से भैली रो ही पानी जाउछि ए भैली ने दीटा पहाड़ मझिरो पानी आछि गणेश गर मूर्ति महापीठ देवकुंड तो यपटे रोची प्रवेश और सेपटे रोची प्रस्थान लेफ्ट साइड रे प्रवेश राइट साइड रे प्रस्थान ये देखु मानसिक दोहा सब बंधा है तले रोची कुंडटा आम से ऊपर को छाड़ू कि नहीं मुझे जानी देखा चलो अल्प अल्प सावधान सहित जावा पड़ो ये बंद अच्छे देखो रेस्ट्रिक्शन अच्छे देखो केते बढ़िया जगहटा यहाँ तो एक्चुअल वाटरटा जाऊँगी देखो तल को जाऊँगी से जगह हूँ ये जगहटा पानीटा एवठू आसूची जाऊँगी कौटी देखो ये दीटा कुंड अच्छे ये गोटे कुंड आ तले गोटे कुंड अच्छे टाइम है से स्टेशन अनुसार मना कर पड़े जाओ तो 3टारे ये बंद हो जाऊँगी से आमको मना गले कि तुम एठू पड़े जाओ 3टार बंद हो मंदिर आम चलू तल को उत्कल को बहुत जोर से भोक कला मत बहुत जोर से भोक कला कदली थी जोटा मुझे ब्रेकफास्ट आनी सेटा मुझे किसी खाई आटा सेव करी जाओ सेविंग करी बोली देखो कम आस खाईदे कदली भाई এটা ব্লগ ভিডিও না ব্লগ ভিডিও রে নিহাতে हमको টিকে দেখাইও আমার দেশি মদ এইটা এটা হচ্ছে স্প্রাইট মিক্সিং হচ্ছে এটা কোন হেলা না নাড়বা लोकल लई ऊपर को हमें नहीं ना ऊपर को नहीं ना एडी 8 साइड ठीक है एंजॉय करो मां अंबिका अछंती सेडी हमें न माने
नुआ वर्ष एंजॉय कर किंतु ऊपर जाओनी भाई कहीं बहुत पर्यटन आसुन ना लोक आम जानी से नहीं ने खाली एठी आसे कि रिस्क जगह आपण रिस्क समस्त को रिस्क हम नुहे समस्त ओके ओके हो भाई आसचु जंगल में मंदिर आज का राइड पूरा जंगल भीतर है तो पहाड़ ऊपर को चढ़ा तो मजा बहुत रिस्क सहित आम टाइम भी बहुत है पुणी आगर गोटे बहुत बड़ा घाटी गोटे अच्छी गोटा पर पड़ो डालटा बाजीगला किसी प्राण किसी मोबाइलटा भाई गोटे बहुत बड़ा हिस्सा होगा मोबाइल खसी पड़ा हाथ रू मोबाइल मान जो सिचुएसन पड़ी थी मुझे गला फोनटा पर जाइए मैं काच डिस्प्ले भांगी पूरा पूरा गोटे मैंने गछ बाटे तलू खस पड़ा पुणी दी थर पूरा पलटी खाई तथा जा कि भगवान को दयारू कभरटा फोनटा कभरटा ही सेव करदा फोन को A few moments later. तो बंद हो सारी आसपारे ये आसपारे कौटी कौन खाया तो गाइस अबे देखो आम गोटे खाଇବା स्टॉल पड़ी देखो तो सीटी आम चिकेन मिल दुटा ऑर्डर कलु आउ कि नहीं भी देसी चिकेन मिल कौट रही डायरेक्ट पूरा तुम घर नहीं छाड़ी दी मोर जो जी बुझेगा और देखो ये मो मिल आसीगला देखो तो मुझे ऑर्डर कली चिकेन मिल चिकेन सहित कौन देती चिकेन मिल दही बैगण आठ हूँ फुलकोबी आलू आटा हूँ गोटे मिक्स घांटा मिक्स भेज तो चलो ये फटाफट खाइबा भोक बहुत जोश कलानी फटाफट खाई जेते शीघ्र ये खाइबा तो मुझे खाइबा कंटिन्यू करती गेट देवकुंड पाखरे ये होटेल टी गोटे खाइया एकदम बेकार जमार भी भल लगलानी खाली पैसा वेस्ट है आमर तो जाओ खाली भोकर भोक मेटिया खाइबा कथा ना मुझे खाई न था आम जा कप्ती बदारे खाई था सावधान गेट भितर बनभोजी निषेध गेट भीतर को निशा द्रव्य रंधा खाद्य प्लास्टिक सामग्री नियंतु नहीं कैमरा नॉट अलाउड किंतु कैमरा अलाउ ना कि लोक कैमरा नहीं जाऊँ सुट करने ये देखो मेन गेट रोच देवकुंड 5 किलोमीटर ये देखो बहुत ही बढ़िया रेस्ट्रिक्शन अच्छी प्लास्टिक रेस्ट्रिक्शन अच्छी बढ़िया लगे जाओ एत दिन गोटे प्लेस देखिए जो सब प्रकार रेस्ट्रिक्शन अच्छी आ गरम दिन सुखिगले ये सब देखाओ स्टार्ट देखो तो बंद है जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं रोज सारी शुआ ये तड़ पहाटा आप हेलो लोग देखी बाबा गोटे आसुना लोक पचार गोटे भूल रास्तार पलैनु से कहला सीधा ये रास्तार पल हूँ कुपार बाहर पलि आई खतरा खतरा रास्ता दे जाऊँ कहला कुपार बाहर बाँ को पड़े खैरा बाट पाइनि से लोक पचार से कहला से रास्ता जाऊँ सर्टकट पड़े आसे ना A few moments later. मुझे पहुँच जाइए कुपारी मार्केट है गोटे अन्नपूर्णा फास्ट फूड तो से हल्का फुल्का कौन टिफिन कर देगी तापर एवं बाहर जावा वासुदेवपुर चलो आ उत्कल भी घर छाड़ी जाइए आम जो आसिलु
से देखो से गोटे रास्ता अच्छे से बार दे आसलु जोटा सारी छुआ पहाड़ बाटे देखिए माने आम जान मुझे विश्वास भी करनी कि हूँ सारी छुआ बाटे देखिए आस पूरा गलु गोटे रुट्रे आसलु गोटे पूरा भिन्न तो चलो अब मो राइड को कंटिन्यू कर सोलो राइड करी चलो देखा पूरा जामझाड़ी फाइनाली मुझे पहुँची जामझाड़ी यहाँ देखो जामझाड़ी आए रोड साइड रोड दुकान अच्छी जो लेफ्ट साइड रे ये कौन चा फा वगैरह मारदेकी तापर डायरेक्ट पलैया घर को भिडियोटी आपको केमी लगे निश्चित लाइक आउ कमेंट शेयर मध्यम जनईदेवे वो तो भाई अलग प्रकार पड़ूँ मो हाथ भात पूरा कोला भी सारानी तो आसीगला ए चा फटाफट पीवा और घर को जा चाटा मुझे माने माइंड मुंड बहुत जोर से बिंदुची चा टे पीदेले रिलैक्स मिल गोटे रोड साइड दुकान रे रही तो पाखे पूरा चा बाड़ू तो फाइनाली आसी आम घर पाखापाखि पहुँची गली ओहो शीत भाई एमती शीत पड़ूँ ना मो देह हाथ पूरा कला भी कला तो फील भी हार के हाथ देखो गल मो नाक फाक सब लाल पड़ी आखि देखो पूरा लाल पूरा देह हाथ कला देखु तो यहाँ हूँ आम घर को रास्ताटा तो चलो आज भिडियोटा आपन को केमी लगे निश्चित लाइक और कमेंट शेयर और सब्सक्राइब माध्यम जनईदेवे तो मुझे रही बहुत सारा भल पाए आपण मानक जय जगन्नाथ पुणी देखा आउ गोटे बहुत ही बढ़िया फ्रेश ब्लॉग चलो।